अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू लेक्चर नंबर 9 ऑफ इंट्रोडक्शन टू मैनेजमेंट एमजीटी 101. लेट्स सी व्हाट वी हैव डिस्कस्ड इन द लास्ट लेक्चर. इन द लास्ट लेक्चर वी डिस्कस्ड थ्री टॉपिक्स फ्रॉम चैप्टर नंबर 4, एंड द टॉपिक्स आर द ग्लोबल मार्केट प्लेस, द रीजनल ट्रेड ब्लॉक्स and the World Trade Organization. Remember, we discussed different regional trade blocks, and we discussed European Union, SAFTA, NAFTA, ASEAN, SAARC and all others. And then at the end of the last lecture we were discussing WTO, World Trade Organization, and we said that the main motivation behind developing this organization after GATT, the General Agreement on Trade and Tariff, was to have an environment where all the member states should agree on reducing the trade barriers to an extent that the trade among the member countries should become almost free. So now let's see what we are going to discuss in today's lecture. Still from chapter number 4, we are going to discuss in today's lecture the type of international organizations, how organizations go global, global environment and issues, and Hofstede's cultural dimensions, after which we are going to discuss the basic challenges and risks in terms of globalization or going global. So it's chapter number 4 currently being discussed, and the chapter name, remember, is Managing in a Global Environment. So the first topic for today is the type of international organizations. You see, when we talk about organizations are now going global. They have their offices in one part of the one country or maybe one part of the country. And then from there they are expanding all around the world into different parts of the world, in different continents rather. And the organizations, how will now be managing their operations, is the basic discussion. Will they be maintaining their head offices in one place and expanding in other countries, or they may give away some powers to their offshore operations, meaning other country operations. So how these organizations are being managed, the kind of international organizations, and what are their types? This is the starting point for today's lecture. The first type of organization is called multinational or multinational organization, called MNCs. A multinational corporation is a one which maintains operation in multiple countries. So multinational corporation means a corporation having its offices or components in multiple nationalities, meaning multiple countries. So the first type of international organization is which one? It is the multinational corporation, also abbreviated as MNC. Remember, it is about a kind of corporation which has its business operations in different countries around the world. So when we talk about multi-domestic corporation, it is another type of multinational corporation where the decentralization has taken place, where we have given away the decision-making powers to the local country. Now, local country over here means what? It means if we have gone global, then the country where our operations are taking place, then that international country where we are right now and where we have set up our offshore operations, there we have given our decision-making powers. For example, if we being in Pakistan, if we have an organization in Pakistan and we have given away some of the operations
एंड सेट अप सम ऑफ द ऑपरेशंस अब्रॉड. लेट्स से हमने एक बिजनेस स्टार्ट किया और हमने यूएई में, एमिरेट्स में एक अपना जो है वो बिजनेस सेटअप किया है, तो जो वहाँ की मैनेजमेंट होगी, जो उस लोकल कंट्री की मैनेजमेंट होगी, हमने उसको डिसीजन मेकिंग की जो पावर्स हैं वो डिसेंट्रलाइज कर दी हैं, डेलीगेट कर दी हैं. देन वी हैव अ ग्लोबल कंपनी. ग्लोबल कंपनी इज ऑल्सो अ मल्टी नेशनल कॉरपोरेशन, बट देयर द मैनेजमेंट एंड अदर डिसीजंस आर बींग डन इन द होम कंट्री. होम कंट्री मीन्स के फॉर एग्जाम्पल, अगर हमने पाकिस्तान में रहते हुए एक ऑर्गेनाइजेशन सेटअप की है और हमने उसके जो बिजनेस ऑपरेशंस हैं वो बाहर किसी मुल्क के अंदर सेटअप किए हैं और किसी और मुल्क में भी अपने बिजनेस ऑपरेशंस एस्टैब्लिश किए हैं, जैसे मैंने एग्जांपल दी यूएई की, हमने लेट से वहाँ अपना एक नया बिजनेस स्टार्ट किया हो, तो वहाँ पे जो डिसीजन जो भी होंगे वो कहाँ से अगर लिए जाएँ, अगर पाकिस्तान में बैठे हुए हम वही वहाँ के डिसीजंस करेंगे तो हम काइंड ऑफ एनवायरनमेंट को डेवलप करेंगे, इसको ग्लोबल कंपनी कह देंगे. इट्स अ मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन दैट सेंट्रलाइजेज इट्स मैनेजमेंट. सेंट्रलाइज है, इसकी जितनी डिसीजन मेकिंग है वो उसके हेडक्वार्टर में हो रही है एंड अदर डिसीजंस इन द होम कंट्री सारे उसके हेडक्वार्टर में हो रही है, और उसका हेडक्वार्टर जनरली कब कहाँ पर होता है, उसकी होम कंट्री के अंदर. सो पाकिस्तान की एक ऑर्गेनाइजेशन अगर यूएई में अपने बिजनेस ऑपरेशन एस्टैब्लिश करती है तो यूएई के बिजनेस के जितने भी डिसीजंस हैं अगर वो पाकिस्तान में ही लिए जा रहे हैं और हेडक्वार्टर पाकिस्तान में ही है उस कंपनी का, तो फिर वो कंपनी क्या कहलाएगी, ग्लोबल कंपनी. और अभी थोड़ी देर पहले हमने जिक्र किया मल्टी डोमेस्टिक का. मल्टी डोमेस्टिक क्या है, अगर यही सेटअप में एक पाकिस्तानी कंपनी यूएई में अपना बिजनेस सेटअप करती है तो यूएई से रिलेटेड जितने भी डिसीजन हैं वो वहाँ की मैनेजमेंट अगर लेगी तो फिर वो कहलाएगा मल्टी डोमेस्टिक कॉरपोरेशन. है ये सारी की सारी मल्टीनेशनल. मल्टीनेशनल का मतलब होता है एक ऐसी कॉरपोरेशन जिसके ऑफिसेस मल्टीपल कंट्रीज के अंदर हों. फिर एक आ जाता है जिसको एक नया नाम दिया गया, वी कॉल दिस एज ट्रांसनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, आल्सो कॉल्ड बॉर्डरलेस ऑर्गेनाइजेशंस. सो ट्रांसनेशनल कॉरपोरेशंस क्या है, जिनको हम TNC भी कहते हैं, ट्रांसनेशनल कॉरपोरेशन. नाउ इट इज़ ऑल्सो अ मल्टी नेशनल कॉरपोरेशन. इस ये भी एक मल्टी नेशनल कॉरपोरेशन है, यानी इसकी एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसके मल्टीपल जगहों पर मल्टीपल कंट्रीज के अंदर अपने ऑफिसज हैं, बट दे हैव अ हेडक्वार्टर. सो इट्स अ मल्टी नेशनल कॉरपोरेशन दैट हैज़ एलिमिनेटेड स्ट्रक्चरल डिविजन्स दैट इम्पोज आर्टिफिशियल जियोग्राफिक बैरियर्स एंड इज ऑर्गेनाइज अलॉन्ग बिजनेस लाइन्स दैट रिफ्लेक्ट अ जियो सेंट्रिक एटीट्यूड. यानी कि जियोसेंट्रिक एटीट्यूड, रिमेंबर हमने लास्ट लेक्चर में बात की थी कि जहाँ पे हम ग्लोबल फोकस है हमारा, वर्ल्ड फोकस है, एंड वी आर रेडी टू एक्सेप्ट रिसोर्सेज, शेयर रिसोर्सेज फ्रॉम ऑल पार्ट ऑफ द वर्ल्ड. सो वी नाउ हैव अ जियोसेंट्रिक एटीट्यूड, मीनिंग दैट वी आर रेडी टू एक्सेप्ट, रेडी टू ऑब्टेन रिसोर्सेज फ्रॉम वेयर एवर दे आर बेस्ट अवेलेबल. Now, a global company was a one where we were having the decisions being done in the home country. Then we discussed multi-domestic, but transnational is a borderless. Borderless means it is not dependent upon decision making in any particular country. Rather, it's a kind of organization which adapts to the global environment. Let's say, hum UAE mein set up karte hain. तो वहाँ पे जो डिसीजन होने हैं वो वहाँ के एनवायरनमेंट को देख के किए जाएंगे. और अगर हम जो है वो के और चले जाते हैं, किसी और मुल्क में चले जाते हैं, तो वहाँ पे हम वहाँ के मुताबिक करेंगे. लेकिन लाजमी नहीं है कि हम जो भी प्रोडक्ट बनानी है वो उसी यूएई में ही बनाएं. हमें जहाँ सस्ते रिसोर्सेज मिलेंगे हम उन रिसोर्सेज को वहाँ से उठाएँगे, उनको यूज़ करेंगे, और दैट इज़ द बेसिक एसेंस. दैट इज़ वाई इज हैविंग अ जियोसेंट्रिक एटीट्यूड ऑल्सो, कि आपको जहाँ से बेस्ट टेक्नोलॉजी, बेस्ट नॉलेज, बेस्ट रिसोर्सेज मिलेंगे आप उसको यूज़ करेंगे, इरिस्पेक्टिव को वो किस कंट्री से आ रहे हैं आपके पास रिसोर्सेज और आप उनको कहाँ पर ले जाके मैनुफैक्चर कर रहे हो. देन वी हैव अनदर थिंग विच इज़ कॉल्ड इंटरनेशनल न्यू वेंचर्स, INVs. इंटरनेशनल न्यू वेंचर्स क्या है,
It's a commitment of resources upfront, such as material, people, and financing, to doing business in more than one country. International new ventures kya hai? What is INV? INV ye hai ki let's say we decide and we finalize with another company or another country ke ji hum aapke haan business start karenge aur ye do ya teen cheeze jo hai ye hum aapko provide karenge. Kaun kaun si cheeze? Material, people aur finances. Ki hum material bhi initially khud provide karenge, raw material ya other requirements. Workforce भी इनिशियली हमारी ही होगी और फाइनेंसिस भी हम ही लेके आएंगे और ये काम हम आपके यहाँ करेंगे. आपके मुल्क के अंदर एक नया बिजनेस स्टैब्लिश करेंगे और जो अदर जॉब्स हैं वो किसी हद तक जो है वो हम लोकल्स को भी देंगे. सो दैट इज़ कॉल्ड एन इंटरनेशनल न्यू वेंचर, ऑल्सो एब्रिवेटेड एज INV. नाउ दिस स्लाइड on one of the axes, which is the y-axis, shows you the cost reduction consideration. Kya hamara jo consideration hai wo cost ko reduce karna hai, or it can be high or low. And then on the x-axis we have local responsiveness, meaning ke hum jo kuch produce kar rahe hain uske bare mein hamara local jo favor hai, yani hamara jo इंक्लिनेशन है, दैट इज़ मोर टूवर्ड्स लोकल और अदर वे. सो अगर हम जो भी चीज़ बनाते हैं उसमें हम लोकल नीड को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं तो फिर हमारी लोकल रिस्पॉन्सिवनेस हाई होगी. और अगर हम ऐसा नहीं करते हैं, हम एक ही प्रोडक्ट बनाते हैं जो कोशिश करते हैं हर मुल्क में एक ही तरह बिक जाए, तो फिर हमारी लोकल रिस्पॉन्सिवनेस लो होगी. अगर हम रिस्पॉन्सिव हैं टूवर्ड्स अ लोकल नीड्स, सो दैट इज़ लोकल रिस्पॉन्सिवनेस विच इज़ हाई. और अगर हम लोकल नीड की बजाय ग्लोबल नीड को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं तो फिर हमारी लोकल रिस्पॉन्सिवनेस लो होगी. नाउ इन दो डायमेंशंस के बीच में कौन कौन सी, कॉस्ट रिडक्शन और लोकल रिस्पॉन्सिवनेस के बीच में, अब आप देख रहे हैं कि ये चारों जो आपने सेटअप्स पढ़े हैं वो दिखाए जा रहे हैं. We have the global strategy, we have the transnational strategy, we have the international strategy, and we have the multi-domestic strategy. Yani agar hum ye chahte hain ki hum apni cost ko reduce kare, ye hamara basic aim ho, aur hum aisi product banane mein interested hain jisme hum local needs ko nahi dekh rahe, hum chahte hain global ek aisi product ban jaye jo maximum logon ko acceptable ho. So the kind of corporation we are talking about is a global corporation, but the strategy they are adopting is called global strategy. Similarly, agar hum ye samajhte hain ki pressure for cost jo hai wo bahut zyada high nahi hai, cost ko itna issue nahi hai, aur na hi hum aisi local product banane ke interested hain, hum aisi product bana rahe hain ya hum aisi organization hain जहाँ पे हम ऐसी प्रोडक्ट्स बना रहे हैं जिसमें कॉस्ट कोई इशू नहीं है, और प्रोडक्ट जो है वो भी कोई ऐसी प्रोडक्ट है जो ग्लोबली पूरी दुनिया में एक्सेप्टेबल हो, तो फिर हमारी जो प्रोडक्ट की स्ट्रैटजी होगी वो कहलाएगी इंटरनेशनल स्ट्रैटजी, बट हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन होगी वो कहलाएगी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन. फिर है मल्टी डोमेस्टिक. मल्टी डोमेस्टिक हमने पढ़ा था कि एक ऐसी अप्रोच है जिसमें हम डिसीजन मेकिंग की जो पावर्स हैं वो डेलीगेट कर रहे हैं टूवर्ड्स दी लोकल कंट्री. और अगर हम इस बात को इस तरह देखें कि अगर हम एक ऐसी प्रोडक्ट बना रहे हैं जिसमें हम ये समझते हैं कि हमें लोकल चीज़, लोकल नीड्स को बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी है, अगर लोकल टेस्ट चेंज हो रहा है तो फिर हमें उसके मुताबिक चेंज करना होगा प्रोडक्ट को, तो फिर जो काइंड ऑफ प्रोडक्ट आप बना रहे हैं वो मल्टी डोमेस्टिक कहलाएगी, जो स्ट्रैटजी आपने अडॉप्ट की है वो मल्टी डोमेस्टिक स्ट्रैटजी कहलाएगी, और जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है वो मल्टी डोमेस्टिक ऑर्गेनाइजेशन कहलाएगी. क्योंकि यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो डिसीजन मेकिंग पावर्स हैं दे आर बीइंग डेलीगेटेड टू द होम कंट्री. एंड देन द फोर्थ वन बीइंग एट द टू एक्सट्रीम्स लेवल्स इज अ काइंड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन विच इज हैज अडॉप्टेड अ स्ट्रैटजी विच इज़ बेस्ड ऑन giving more importance to cost
मीनिंग के जहां से आपको चीपर रिसोर्सेज मिलेंगे आप चले जाएंगे, बट एट द सेम टाइम यू वॉन्ट टू हैव अ हाई लोकल रिस्पॉन्सिवनेस. सो वी आर टॉकिंग अबाउट वट काइंड ऑफ ऑर्गनाइजेशन, ट्रांसनेशनल ऑर्गनाइजेशन, द बॉर्डरलेस ऑर्गनाइजेशन. सो ग्लोबल एनवायरनमेंट है जहाँ से हमें रिसोर्सेज मिलेंगे हम लेंगे. हम लोकली रिस्पॉन्सिव भी हैं बट हम ग्लोबल ट्रेंड भी लाना चाहते हैं अपने बीच में. सो द काइंड ऑफ ऑर्गनाइजेशन वी आर टॉकिंग अबाउट इज ट्रांसनेशनल ऑर्गनाइजेशन. देन द नेक्स्ट इज हाउ ऑर्गनाइजेशंस गो ग्लोबल. ऑर्गनाइजेशंस जो हैं वो एकदम तो किसी दूसरे मुल्क में अपने बिजनेस स्टार्ट नहीं कर लेती. सो वो कौन से सीरीज ऑफ स्टेप्स हैं जिससे गुजर के एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ग्लोबल ऑर्गेनाइजेशन में डेवलप होती है. सो है लेट्स हैव अ लुक ऑन दैट. नाउ द स्टार्टिंग पॉइंट इज वी कैन सी ऑन द फिगर दैट वी हैव टू एक्सट्रीम पोजीशंस. द फर्स्ट इज काइंड ऑफ ब्राउन साइड विच इज शोज यू द मिनिमल ग्लोबल इन्वेस्टमेंट. यानी अगर आप के हाँ जो बाहर से इन्वेस्टमेंट आ रही हो वो कम हो, मिनिमम हो. और फिर दूसरी एक्सट्रीम पोजीशन है जिसमें सिग्निफिकेंट ग्लोबल इन्वेस्टमेंट हो, यानी बाहर से जो लोग या कंपनीज या कॉरपोरेशंस या न्यू वेंचर्स पैसा लेके आ रहे हैं वो सिग्निफिकेंट हो. तो फिर दूसरी साइड है जो काइंड ऑफ ब्लू या पर्पल में आपको नज़र आ रही है. बट द स्टार्टिंग पॉइंट इज ऑलवेज द ब्राउन साइड एंड दैट इज फ्रॉम द ग्लोबल सोर्सिंग. कि आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी फॉर्म में ग्लोबल इंटरवेंशन मिलेगी या आप इंटरवेंशन करेंगे. अब वो इंटरवेंशन है क्या जिसकी मैं बात कर रहा हूँ? देखिए इट ऑल स्टार्ट्स फ्रॉम द एक्सपोर्टिंग एंड इम्पोर्टिंग पॉइंट. फॉर एग्जांपल आप या तो कोई बाहर की कंपनी जो है वो पाकिस्तान में अपनी प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करवाती है अपने ग्लोबल ब्रांड नेम के साथ, कोई यहाँ पर मैनुफैक्चरिंग नहीं हो रही है उसकी, आप यहाँ पर बैठे हुए उस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं क्योंकि वो कंपनी बाहर बैठी हुई आपको एक्सपोर्ट कर रही है, या यहाँ की कोई कंपनी यहाँ बैठे हुए वहाँ से इंपोर्ट कर रही है. तो वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं या यहाँ की कंपनी इंपोर्ट कर रही है, दैट इज़ वन थिंग. और अगर हम पाकिस्तान में बैठे हुए ग्लोबल जाना चाह रहे हैं तो पहला स्टेप क्या होगा कि हम अपनी प्रोडक्ट को यहाँ बैठे हुए अभी इनिशियली एक्सपोर्ट करना शुरू करें और वहाँ पे कोई बैठा हुआ डिस्ट्रीब्यूटर या रिटेलर जो है वो हमारी प्रोडक्ट को इंपोर्ट करना शुरू करे. एंड रिजल्ट क्या होगा? प्रोडक्ट अवेयरनेस क्रिएट होगी. यानी हम एक इंटरनेशनल ब्रांड को पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस होता हुआ देखेंगे, फिर हम उसको इस्तेमाल करेंगे, ट्राई करेंगे और उसकी मार्केट की एक्सेप्टेबिलिटी बनना शुरू हो जाएगी, बढ़ना शुरू हो जाएगी. सिमिलरली जब हमारी प्रोडक्ट बाहर जाएगी, एक्सपोर्ट होगी, तो वहाँ के लोग उसको यूज़ करेंगे, ट्राई करेंगे, वह उसको पसंद करेंगे या रिजेक्ट करेंगे, वट एवर, बट वहाँ पर उसकी एक मार्केट डेवलप होना शुरू हो जाएगी, एक मार्केट एक्सेप्टेबिलिटी क्रिएट होना शुरू हो जाएगी. और ये है फर्स्ट फेज जहाँ पर प्रोडक्ट जो है वो इंट्रोड्यूस हो रही है. अच्छा, आफ्टर दिस द नेक्स्ट स्टेज इज वट वी कॉल एज लाइसेंसिंग एंड फ्रेंचाइजिंग. यू सी लाइसेंसिंग एंड फ्रेंचाइजिंग में इट्स इज़ अ वेरी स्मॉल डिफरेंस. और ये क्या है? फॉर एग्जाम्पल पहला तो ये चीज़ समझ लें कि लाइसेंसिंग इज अबाउट प्रोडक्ट्स, इट्स अबाउट प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चरिंग, और फ्रेंचाइजिंग है रिगार्डिंग सर्विसेज. सो अगर प्रोडक्ट्स रिलेटेड कोई चीज़, अब नेक्स्ट स्टेज क्या है? प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस करवा दी, लेट से हम पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, हमने किसी दूसरे मुल्क में अपनी प्रोडक्ट इनिशियली एक्सपोर्ट की, वहाँ पे उनको अपनी प्रोडक्ट के मुतालिक अवेयरनेस करवा दी, प्रोडक्ट वहाँ पे सेल होना शुरू हो गई है, लोगों ने परचेज करना शुरू कर दिया है, अब कॉन्स्टेंटली यहाँ से एक्सपोर्ट जा रही है, वहाँ पे बिक रही है. नाउ आफ्टर सम टाइम सम ऑफ द कंपनी फ्रॉम देयर मे अप्रोच अस इन पाकिस्तान और से कि जी हम यूएई में बैठे हुए हैं, आपकी प्रोडक्ट वहाँ पे बिक रही है, लोग पसंद भी कर रहे हैं, हमें आप अपनी प्रोडक्ट को यूएई में बनाने का एक लाइसेंस दे दें. अब नाम वही रहेगा, आपके प्रोडक्ट का ब्रांड नेम भी वही रहेगा,
सिर्फ ये होगा कि पहले वो आप उसको पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर कर रहे थे, अब वो प्रोडक्ट कोई और कंपनी आपके ही फॉर्मूले पे आपके ही प्रोडक्ट के नाम को वहाँ पे मैन्युफैक्चर करना शुरू कर देगी। और जब कोई प्रोडक्ट को इस तरह मैन्युफैक्चर किया जाए तो उसको हम कहते हैं लाइसेंसिंग। और अगर कोई सर्विस रिलेटेड चीज़ इस तरह इसी प्रोसेस से गुजरे तो उसको कहते हैं फ्रेंचाइजिंग। पाकिस्तान में KFC जो है इट्स अ फ्रेंचाइज, पिज़्ज़ा हट इज़ अ फ्रेंचाइज। वहाँ की कोई कंपनी, इंटरनेशनल कंपनी कॉल्ड पिज़्ज़ा हट या KFC, केंटकी फ्राइड चिकन, दे हैव गिवन फ्रेंचाइजेज टू अ लोकल कंपनी इन पाकिस्तान। लोकल कंपनी जो पाकिस्तानी है वो उनके नाम को उसी तरह, उनके ब्रांड नेम्स को भी उसी तरीके से, उनकी प्रोडक्ट कैटेगरी या प्रोडक्ट लाइन्स को भी उसी तरीके से, उन्हीं फार्मूला के साथ, उन्हीं इंग्रेडिएंट्स के साथ, उसी तरीके से यहाँ पे सेल कर रही है। एंड ऑब्वियसली अ सर्टेन परसेंटेज और ओवरऑल जो भी उनके आपस में डिसाइडेड होगा, उनको एनुअली या क्वार्टरली उनको कुछ ना कुछ पोर्शन ऑफ द रेवेन्यू उनको दिया जाता है, और मे बी इट्स अ वन टाइम अरेंजमेंट। बट द आइडिया इज कि एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट के बाद आप नेक्स्ट स्टेज में मूव कर गए हो, विच इज देयर वेर यू हैव स्टार्टेड अप आइदर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ अ प्रोडक्ट विच इज कॉल्ड लाइसेंसिंग, अंडर लाइसेंसिंग, और मे यू हैव स्टार्टेड अप ऑफरिंग द सर्विसेज अंडर फ्रेंचाइजिंग। बट दैट ऑलरेडी इज टेकिंग प्लेस अंडर मिनिमम ग्लोबल इन्वेस्टमेंट। अब आपने एक्सपोर्ट किया किसी दूसरे मुल्क को, अब उसमें बाहर का तो कोई पैसा इन्वॉल्व नहीं है, वहाँ की कंपनी ने अपने यहाँ एक नया प्लांट लगाया है अंडर लाइसेंस, किसी हद तक कुछ पैसे उन्होंने आपको दे दिए या जो भी एग्रीमेंट है, कोई ग्लोबल इन्वेस्टमेंट मेगा किस्म की, ह्यूज किस्म की नहीं हुई अभी तक। बट देन वी मूव टूवर्ड्स द अदर एक्सट्रीम पॉइंट विच इज कॉल्ड एन कंपोनेंट वेयर देर इज अ सिग्निफिकेंट ग्लोबल इन्वेस्टमेंट्स मिलजुल के या अलहदा ग्लोबल इन्वेस्टमेंट जो भी हो रही है बाहर से, जो पैसा आ रहा है वो सिग्निफिकेंट है। एंड देर आर थ्री मोड्स फॉर दिस वन। वी द फर्स्ट वन इज कॉल्ड स्ट्रेटेजिक अलायंस, देन वी हैव जॉइंट वेंचर, एंड देन वी हैव एस्टेब्लिशिंग अ फॉरेन सब्सिडरी। व्हाट इज अ स्ट्रेटेजिक अलायंस? देखें, स्ट्रेटेजिक अलायंस इज एन अलायंस का मतलब होता है ग्रुप फॉर्म करना। एक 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 या कंपनी, दो तीन कंपनीज जो हैं, मोर देन वन कंपनी जो है वो एक दूसरे के साथ मिल जाए, एक अलाइंस बना लें, और अलाइंस हमेशा किसी के अगेंस्ट बनाया जाता है। सो अलाइंस क्रिएट करती हैं कंपनीज, एक दूसरे के साथ ज्वाइन हैंड्स करती हैं फॉर अ सर्टन स्ट्रेटजी, मीनिंग फॉर अ सर्टन पर्पस। कोई कंपनीज एक दूसरे में मर्ज नहीं होती, ये नहीं है कि कंपनीज अपना नाम बदल लेंगी और तीन मिलके एक कंपनी बना लेंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। कंपनीज अपनी ओरिजिनल आइडेंटिटी मेंटेन रखते हैं, और लेकिन फॉर अ सर्टन प्रोडक्ट, फॉर अ सर्टन ड्यूरेशन, दे जू डू जॉइन हैंड्स। फॉर एग्जांपल तोशीबा और IBM और सोनी ने मिलके एक एक जो अलायंस किया, दैट वाज फॉर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ ICs और इंटीग्रेटेड कंप्यूटर चिप्स। सोनी एरिक्सन एक प्रोडक्ट है विच अंडर अ स्ट्रेटेजिक अलायंस, बट देन अभी हम जॉइंट वेंचर की भी बात करेंगे। बट देन स्ट्रेटेजिक अलायंस क्या है? फॉर अ सर्टन स्ट्रैटजी, फॉर अ सर्टन पर्पस, फॉर एक्सचेंजिंग देयर रिसोर्सेज इन अ बेटर वे। दे डू हैव अ सर्टन कंपोनेंट वेयर दे एक्सचेंज देयर रिसोर्सेज, दे जॉइन हैंड्स, बट फॉर अ सर्टन पीरियड और फॉर अ सर्टन पर्पस। बट नन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन मर्जेज इट सेल्फ विद द अदर वन। जॉइंट वेंचर क्या है? नो, जॉइंट वेंचर इज अ काइंड ऑफ अलायंस ऑल्सो, बट दिस अलायंस इज फॉर अ सर्टन प्रोडक्ट। दे डू वेंचर, वेंचर मीन्स दे डू लॉन्च अ न्यू प्रोडक्ट, दे मे गो इन टू अ न्यू बिजनेस, एंड वाइल डूइंग सो दे मे हैव एन कमिटमेंट और एन अंडरस्टैंडिंग वेयर दे मे शेयर देयर रिसोर्सेज, दे मे शेयर देयर फाइनेंसिस, एंड टू सम एक्सटेंट दे मे एंड अप शेयरिंग देयर सम ऑफ द ब्रांड नेम्स ऑल्सो। सो जॉइंट वेंचर इज अ वेंचर, वेंचर इज ऑलवेज अबाउट स्टार्टिंग अप समथिंग न्यू। स्ट्रेटेजिक अलायंस इज फॉर अ सर्टन पर्पस, और वो पर्पस मे बी फॉर अ सर्टन रीजन टेम्पररी हो सकता है, और जनरली टेम्पररी ही होता है। बट वेन यू टॉक अबाउट अ जॉइंट वेंचर, इट इज स्टार्टिंग अप अ न्यू बिजनेस
a new business, when two or more companies join hands and start up a new venture, a new product, a new business, that is called a joint venture. And then we have foreign subsidiary. Foreign subsidiary is an arrangement जहाँ पे अब हुआ क्या था, हमने एक product लिया, उसको export किया, उसके बाद उसको under license वहाँ पे manufacture वो होने लग गई. अब next stage आ गया, उसमें कुछ और companies ने देखा कि हमारी product UAE में बहुत अच्छी बिक रही है, बहुत अच्छी चल रही है, so कुछ बाहर की और companies ने हमारे साथ strategic alliance कर लिया कि जी हम इस प्रोडक्ट में कुछ नई चीज़ें ऐड करते हैं, लेट्स टेक इट टू द अनदर मार्केट, इसको यूरोप के अंदर इंट्रोड्यूस करवाते हैं. और हो सकता है वहाँ की कोई कंपनी हमारे साथ जॉइंट वेंचर कर ले और एक नया प्रोडक्ट भी हम लॉन्च कर दें वहाँ की मार्केट के लिए, स्पेसिफिकली फॉर दैट मार्केट. चलता रहा ये अरेंजमेंट, बट देन हमारा ऑर्गेनाइजेशन इतना ग्रो कर गया कि अब हमने कहा कि हम यूके के जो ऑपरेशंस है उसको अलहदा कर देते हैं, बाकी जो ऑपरेशन हैं उनको अलहदा कर देते हैं. सो हमारी कंपनी जो इनिशियली पाकिस्तान से स्टार्ट हुई थी, इट्स नाउ हैव इट्स ओन अ काइंड ऑफ ह्यूज सेटअप इन यूके. सो इट्स अवर फॉरेन सब्सिडरी. दैट मीन्स हमारा जो कंपोनेंट था यूएई में, हो सकता है यूएई का जो कंपोनेंट है वो इट्सेल्फ एक ऑर्गेनाइजेशन बन जाए, ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन बन जाए. किसी हद तक वो डिसीजन मेकिंग हमसे लेगा, किसी हद तक वो इंडिपेंडेंट होगा. और इसी तरह यूके में अगर हमारा बिजनेस ग्रो कर जाता है, हम उसको एक अलहदा ऑर्गेनाइजेशन बना देते हैं. किसी हद तक जो मेन डिसीजंस होंगे, जो कोर डिसीजंस होंगे, वो स्टिल हो सकता है हमसे ले या बाहर वहीं पे बैठे हुए करें. बट नाउ दैट हैज़ बिकम अ फुल फ्लैज ऑर्गेनाइजेशन ऑन इट्स पार्ट, सो दैट इज कॉल्ड फॉरेन सब्सिडरी. सो यू सी नाउ वी स्टार्टेड फ्रॉम वन पॉइंट, वी स्टार्टेड विद एक्सपोर्टिंग एंड इम्पोर्टिंग एंड देन वी हैव मूव्ड ऑन टू द फॉरेन सब्सिडरी. So now one by one, let's see what these are all about. Strategic alliance, partnership between organizations and a foreign company in which both share resources and knowledge in developing new products or building new production facilities. That is what we talked about. Strategic alliance is for a duration, it is for a certain strategy. It's maybe for offering a new product or maybe for a certain duration, but that is basically when they collaborate, they share or exchange their resources. सो जब पार्टनरशिप हो, और पार्टनरशिप लाइफ लॉन्ग भी हो सकती है और टेम्प्रेरी भी हो सकती है, बट इट्स बिटवीन मोर देन वन ऑर्गेनाइजेशन. इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन पार्ट हो तो अच्छी बात है, बट इट्स देयर. बट द बेसिक आइडिया इज टू शेयर नॉलेज एंड रिसोर्सेज, एंड इट्स ऑलवेज फॉर अ सर्टेन न्यू प्रोडक्ट और न्यू प्रोडक्शन फैसिलिटी. जॉइंट वेंचर इट्स अ स्पेसिफिक टाइप ऑफ स्ट्रेटेजिक अलायंस ऑल्सो अगेन in which partners agree to form a separate independent organization for some business purpose. मैंने कहा joint venture क्या है, कि हम totally एक नया product venture में चले जाएं, एक नए business में चले जाएं, एक नई product में चले जाएं, और वो product हम market में introduce करवाते हैं, और उस joint venture का जो है उसमें finances और हम अपने resources जो हैं वो share करेंगे, और वो नया venture है. venture का हमेशा मतलब होता है new business, new idea, new product. सो उस न्यू प्रोडक्ट के लॉन्च के लिए हमने एक जॉइंट वेंचर एस्टैब्लिश किया है. फॉरेन सब्सिडरी डायरेक्टली इन्वेस्टिंग इन अ फॉरेन कंट्री बाय सेटिंग अप अ सेपरेट एंड इंडिपेंडेंट प्रोडक्शन फैसिलिटी और ऑफिस. मैंने कहा अगर आप उस चेन से जाएंगे तो एंड अप क्या होगा कि जी आपकी ऑर्गेनाइजेशन वहां पे एक फुल फ्लैज ऑर्गेनाइजेशन बन गई और आपने उसको एक इंडिपेंडेंट कंपोनेंट डेवलप कर दिया है. या फॉरेन सब्सिडरी कुड बी अदर वे अराउंड, कि आप यहाँ से डायरेक्टली एक नया बिजनेस प्रोडक्शन या बिजनेस फैसिलिटी या प्रोडक्शन फैसिलिटी किसी दूसरे मुल्क में क्रिएट कर दो, दैट इज़ ऑल्सो फॉरेन सब्सिडरी. लेकिन अगर आप उस चेन के थ्रू जाओगे तो देन द फर्स्ट थिंग इज एक्सपोर्टिंग एंड इम्पोर्टिंग, देन कम्स लाइसेंसिंग और फ्रेंचाइजिंग, देन कम्स स्ट्रेटजिक अलायंस और जॉइंट वेंचर, एंड देन यू एंड अप इन फॉर्मिंग अ फॉरेन सब्सिडरी ओवर देयर. So that it's a kind of mechanism. So, but the idea is that you are directly now investing in a foreign country and you have set up a production or manufacturing facility over there or an office over there. But us chain se bhi aap jayenge to us chain mein bhi jo last point hai, that is to develop a foreign subsidiary. Now the next thing is to discuss what are the global environment and what are its related issues. The first issue that is normally there is the legal environment issue. You see, the legal environment
talking about stability and instability of legal and political system. अगर environment जो है वो stable होगी, it's about political and legal system, वहाँ का stable होगा, अगर rules जो हैं वो known होंगे, अगर company create करने के, company को run करने के जो rules हैं, वो known हैं और established हैं और processes भी known हैं, आपको पता हो कि मैंने अगर पाकिस्तान में एक company registered करवानी है, तो मैंने ये steps करने हैं, और अगर इसमें directly कोई भी रेड टेपिज्म ना हो, कोई डिलेज ना हो, कोई इश्यूज और ना हो, तो फिर हम कहेंगे पॉलिटिकल लीगल सिस्टम जो है वहाँ का बड़ा फेयर है और बड़ा एस्टैब्लिश्ड है. बट व्हाट वी आर लुकिंग फॉर आर दैट द लीगल प्रोसीजर्स आर एस्टैब्लिश्ड एंड फॉलोड, रूल्स जो हैं, कानून जो है वो एस्टैब्लिश्ड है, प्रैक्टिस किया जाता है, और अगर कोई कानून के खिलाफ जाता है तो उसको सजा भी फेस करनी पड़ती है. तो फिर क्या होगा, आप अगर कोई कंपनी इस्टेब्लिश करेंगे तो आपको रूल्स एंड रेगुलेशन को समझना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा, और अगर रूल्स अच्छे हैं वहाँ पे, स्ट्रिक्ट हैं, तो आपको बिज़नेस करना मुश्किल नहीं बल्कि आसान होगा. और यही वजह है कि मुख्तलिफ जो बिज़नेसेस बाहर दुनिया में लोग इस्टेब्लिश करते हैं, वो पहले ये देखते हैं कि वहाँ का लीगल और पॉलिटिकल सिस्टम कितना साउंड है, कितना इस्टेब्लिश्ड है. और फेयर एंड ऑनेस्ट इलेक्शन होते हो वो किस लिए, कि अगर फेयर एंड ऑनेस्ट इलेक्शन होंगे तो फेयर एंड ऑनेस्ट लोग असेंबलीज में आएंगे, फिर कानून वो अच्छे बनाएंगे, जब रूल्स और रेगुलेशन इस्टेब्लिश होंगे तो फिर आपके लिए उस एनवायरनमेंट में बिजनेस करना भी उतना ही आसान होगा. देन विदिन द लीगल एनवायरनमेंट और क्या चीज़ें आती हैं, द डिफरेंसेस इन द लॉज ऑफ वेरियस नेशंस. सो जो लॉज हैं, when we talk about a global environment, when we talk about global organizations, so when we are going global, laws in the home country will always be obviously be different from the laws which are in the host country. So jab home aur host countries ke laws jo hai wo differ karte hain, so it affects on the business activities. Problem aate hain kyunki yahan pe aap baithe hue kuch cheezon ko aur tarike se kar rahe hote hain, वहाँ पे रूल्स रेगुलेशन आपसे कुछ और रिक्वायरमेंट्स होती हैं, कुछ और रिस्ट्रिक्शंस होती हैं. सो इट ऑलवेज इफेक्ट्स ऑन द डिलीवरी ऑफ प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज. सो जो एंड रिजल्ट है वो क्या है, कि आपके प्रोडक्ट्स और सर्विसेज की डिलीवरी में आपको कहीं ना कहीं इशू आएगा. देन कम्स द इकोनॉमिक एनवायरनमेंट. द इकोनॉमिक एनवायरनमेंट हैज़ टू कंपोनेंट्स बीइंग डिस्कस्ड ओवर हियर. द फर्स्ट वन इज द इकोनॉमिक सिस्टम्स, और उसके अंदर हमारे पास पहली चीज़ है मार्केट इकोनॉमी. So what is a market economy? An economy in which resources are primarily owned and controlled by the private sector. Market economy kya hai? Ek aisi economy jahan pe government ka control itna nahi hai. Zyada tar jo resources hain wo own kaun karta hai? The private component, jo aam log hain, jo aam companies hain. Aur command economy kaun si hoti hai? Ek market economy hai, ek कमांड इकॉनमी है, और ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, इकोनॉमिक सिस्टम. सो इकोनॉमिक सिस्टम की दो टाइप्स हो सकती हैं, एक है मार्केट इकॉनमी और एक है कमांड इकॉनमी. मार्केट इकॉनमी में द रिसोर्सेज आर नॉट कंट्रोल्ड बाय द गवर्नमेंट. सो इट्स अ काइंड ऑफ एनवायरनमेंट जहां पे आप जब जाएं बिजनेस करने के लिए तो आपके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप किससे रिसोर्सेज लें और किससे रिसोर्सेज ना लें, या किससे बिजनेस करें और किससे ना करें. But when you talk about command economy, there the resources are more or less controlled by the government, or it's being centralized. So central government jo hai, jo main government hai, uske paas resources ka control hai. It's not decentralized environment. Aur aapko agar kuch bhi karna hai, koi bhi business start karna hai, koi resource aapko chahiye hai, koi bhi cheez aapko hasil karni, it could be a utility connection, it could be a license or anything, you need to apply to the government, or government holds a tight control on it. So when we talk about global, going global and starting up our global operations, and we talk about the economic system or economic environment, the first thing is to understand and identify that what kind of economic system is there in that country, whether it's a market economy or whether it is command economy over there, because command economy mein red tapeism zyada hoga, barriers zyada honge, issues zyada honge, hurdles zyada hongi aapke liye. The next thing we need to understand in economic environment is the monetary and financial factors. You see, monetary and financial factors are what?
इट टॉक्स अबाउट करेंसी एक्सचेंज रेट्स, के एक्सचेंज रेट क्या है. आप किसी मुल्क में जाके इन्वेस्टमेंट करते हो और वहाँ पे अगर एक्सचेंज रेट बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होता हो और मतलब बहुत ही पाकिस्तान के मुकाबले में आपने कहीं भी इन्वेस्टमेंट किया और वहाँ पे करेंसी, बिकॉज जब आप इनिशियली गए थे तो वहाँ पे लेट से आपको वहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना जो था वो फ़ायदेमंद था, बट चूँकि वहाँ पे करेंसी का जो एक्सचेंज रेट है वो इतना आपका डिफ़र कर रहा है पाकिस्तान का, वहाँ पर फ्लक्चुएशन आ रही हैं कि वहाँ से इन्वेस्टमेंट जो भी आपको रिटर्न्स मिल रहे हैं वो पाकिस्तान में पहुँच के आपके लिए कोई इतना फिजिबल नहीं नज़र आ रहे. सो यू नीड टू टेक इन कंसिडरेशन द करेंसी एक्सचेंज फैक्टर ऑल्सो. इन्फ्लेशन इज़ इम्पॉर्टेंट और इन्फ्लेशन इज़ वी ऑल नो इट्स समथिंग विच ईट्स अप द रेवेन्यूज, यानी आप जो कुछ कमा रहे हैं उसमें से कुछ पोर्शन जो है वो इन्फ्लेशन की नज़र हो जाएगा, वो इट्स इट विल बी ईटन अप. So inflation is also important consideration. Then the tax policy. आप जिस मुल्क में जा रहे हैं वहाँ पर टैक्स हाई है कि कम है, लो है, टैक्स ब्रैकेट्स क्या हैं, यानी अगर इतने लाख मैं कमाता हूँ या इतने मिलियंस हमारी अर्निंग है तो उस पर कितना टैक्स है और इस चीज़ पर कितना टैक्स है. और मे बी हो सकता है जो हम प्रोडक्ट वहाँ बेचने जा रहे हैं वहाँ पर उस प्रोडक्ट कैटेगरी पर बहुत ज़्यादा टैक्स हो. सो सर्विसेज पे भी टैक्स होता है, प्रोडक्ट्स पे भी टैक्स होता है, प्रोडक्ट की कैटेगरीज पे भी टैक्स होता है, इसी तरीके से सर्विस की कैटेगरीज पे भी टैक्स होता है, प्रोफेशनल्स पे ज़्यादा टैक्स होता है. सो ये सब चीज़ें हैं. सो व्हेन वी टॉक अबाउट इकोनॉमिक एनवायरनमेंट, इसमें दो चीज़ें हैं. पहला इज़ टू अंडरस्टैंड द इकोनॉमिक सिस्टम कि वहाँ पे इकोनॉमिक सिस्टम क्या है, इज़ इट मार्केट इकोनॉमी और कमांड इकोनॉमी. और दूसरा ये है कि यू नीड टू अंडरस्टैंड द मॉनिटरी एंड फाइनेंशियल इशूज़ कि करेंसी एक्सचेंज रेट क्या है, इन्फ्लेशन की क्या सिचुएशन है और टैक्स पॉलिसीज क्या हैं. देन वी हैव द कल्चरल एनवायरनमेंट और द कल्चरल एनवायरनमेंट में फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस द रोल ऑफ नेशनल कल्चर. यू सी व्हेन वी टॉक अबाउट नेशनल कल्चर इट इज़ द वैल्यूज एंड एटीट्यूड्स व्हिच आर शेयर्ड बाय इंडिविजुअल्स फ्रॉम अ स्पेसिफिक कंट्री दैट शेप their behavior and their beliefs about what is important. So what is a national culture? National culture is the culture shown by the nation. For example, I don't know if it's a part of the culture or not, but getting crazy about a cricket match is a kind of part of our culture these days. It's our national culture. So it's one of the important game for us, but enthusiastic we are, it's a part of our national culture. So we believe, it's a common belief that if it's a cricket match and it so all of us, whether it's a men or women or old or young, they all get into one's kind of spirit. Now, to help others is a kind of some culture, it's a part of our culture. So we have seen the good examples in the earthquake and in the floods where we all the people from Pakistan they join hands and try to help others. So when we talk about a national culture, it is a culture shown, the kind of beliefs and shared values which are shown by the nation as a one component. So that is called a national culture, and it may have more influence in organization than the organization culture. It may happen कि कुछ चीज़ें जो है उसका कल्चर पे, फॉर एग्जाम्पल टॉकिंग अबाउट द क्रिकेट मैच, सो इवन इफ इट्स अ क्रिकेट मैच एंड द ऑर्गेनाइजेशन सेज नो यू हैव टू वर्क, सो ऑल्दो वी आर वर्किंग वी डू गेट सम टाइम टू सी व्हाट आर द स्कोर एंड व्हाट इज हैपनिंग इन द मैच. सो थिंग्स डू पास ऑन. आई एम जस्ट गिविंग यू अ सिंपल एग्जाम्पल, बट द कल्चर मे बी हैव डिफरेंट इम्पैक्ट्स ऑल्सो, बट थिंग्स पास ऑन फ्रॉम द ऑर्गेनाइजेशन, फ्रॉम द external environment, from the national culture into the organization culture. और जब हम organization culture की बात कर रहे थे, remember हमने ये कहा था कि organization culture adopts things from the outside environment. So these are the kind of things it is adopting. Now dear students, now we are going to discuss one of the very important component of today's lecture, which is the Hofstede's cultural dimensions, and it's also known as Hofstede's framework for assessing cultures. You see, Hofstede introduced 10 dimensions and they have been grouped in 5 factors.
So whenever we are assessing any global culture, whenever we are trying to evaluate any global or international culture, we can evaluate or assess it on the basis of five dimensions rather containing 10 components in all. And these dimensions are individualism versus collectivism, power distance, uncertainty avoidance, achievement versus nurturing, long-term versus short-term orientation. So ये जो five groups आपको नजर आ रहे हैं इसके अंदर high low हैं या by name है, so ये almost 10 आपके पास combinations बनेंगे, and how they will be, let's discuss them. The first one is individualistic versus collectivism, collectivistic या individualism versus collectivism. Individualism क्या है? Individualism क्या है? Individualism is that I tend to believe that whatever actions I'm going to take must suit me as a person. Yani jo being a manager if or being a person, if my culture is individualistic, to phir main wo tamam actions karunga ya wo tamam kaam karunga which will suit me, my personal interest. और on the other hand, what is a collectivism? Collectivism means कि मैं ऐसे actions करूं which talks about me as a group rather than as an individual. यानी group needs अगर important हो तो वो collectivism कहलाएगा, अगर individual needs important होंगी तो वो individualism कहलाएगा. Now there are, for example, you compare any Asian country with any Asian culture with any European country or European culture. तो हम Asian culture में as a family रहते हैं, हमारा हमारा जो एक दूसरे के साथ जो जो ties हैं, we are more have a family ties, relationships हैं हमारे, so we try to live as a family, as a group. So on the other hand, if you talk about the European culture or Western culture, so there they try to have more, they believe in more living alone rather than living as a family. So family is secondary, but primary is their own interest or personal interest. So when we are assessing culture, so on the basis of Hofstede's cultural dimensions, the first dimension is individualism versus collectivism. The degree to which individuals base their actions on self-interest versus the interest of the group. Agar ek culture mein group ko preference hai, jaise family, friends, a kind of living as a group, as my organization, my colleagues, agar iski importance zyada hogi, then the culture will be collectivistic culture or collectivism. और अगर एक ऐसा कल्चर है जहाँ पे इंडिविजुअल्स में इंडिविजुअल नीड्स इंपॉर्टेंट है, इंडिविजुअल इंटरेस्ट इंपॉर्टेंट है, ग्रुप इंटरेस्ट या ग्रुप नीड्स इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, लोग पसंद करते हैं अलग-अलग रहना, अलग-अलग घूमना फिरना, अलग-अलग एंजॉय करना और रहन-सहन में वो दे लाइक टू लिव अलोन, सो देयर प्रेफरेंस इज फॉर लिविंग अलोन, दैट इज कॉल्ड एन इंडिविजुअलिज्म और इंडिविजुअलिस्टिक कल्चर. नाउ continuing with the same, in an individual culture, free will is highly valued. Yani wahan pe kis cheez ko opinion, kis cheez ko preference di jati hai, priority di jati hai, free will. Yani whatever you want to say, whatever you want to do, is fine. But when we talk about collectivism or collectivistic culture, their personal needs are less important than the group needs. So wahan pe opinion of the family, opinion of the group, opinion of the friends, that is important. Now this dimension influences the role government is expected to play in the market. So that also affects the government and its decisions. Because when you talk about an individualistic society or individualism culture, there the role of government will be to support individuals or individual needs.
Whereas in collectivism or collectivistic culture, the government will also be talking in terms of group policies, benefits that can affect more than one individual. It's going to affect the group of persons. So there, the role of government or the policies also differ. The next thing is power distance. You see, power distance can be high or the power distance can be low. Power distance is what? Now, if I give more importance to the rank, to the authority, to someone who's got the power. So, agar kisi culture mein aise logon ko importance di jati hai jo power mein, jo rank mein, jo authority mein high ho, aur unse dara jaye, unse khauf ho, ya unse bacha jaye. So the kind of culture is a power distance culture where the power distance is high. Power distance between power is high. Yani jo power exercise karne wale aur jin pe exercise ki ja rahi ho ka gap high ho, more ho. But the kind of environment is where the more priority or more importance is for high rank, high officials, high powers. And the power distance will be low when the culture doesn't give that much of importance whether you are some high official or high person, high rank personality. So you will be treated as a normal person. So to some extent, power distance is high in Asian countries, but the power distance is low in European countries. Sare Asian countries mein nahi, but majority of the Asian countries mein power distance high hai. But in majority of the European countries, power distance is low. So what is power distance? The extent to which power is distributed equally within a society and the degree that society accepts this distribution. So power distance kya hai? Maine jaise explain kiya ki agar aapke haan, aapke culture ke andar rank ko, power ko aur authority wale logon ko bahut zyada importance di jati hai aur unse door raha jata hai, dara jata hai aur unko bahut important samjha jata hai, to fir hum kehte hain power distance jo hai wo high hai. और अगर ऐसा नहीं समझा जाता, सबको इक्वली ट्रीट किया जाता है, और वेदर यू आर अ प्राइम मिनिस्टर, वेदर यू आर अ नॉर्मल पर्सन, वेदर यू आर अ गवर्नमेंट ऑफिशियल, यू आर ऑल ट्रीटेड एज वन. सो वहाँ उस कल्चर को हम कहते हैं कि वहाँ पे पावर डिस्टेंस जो है वो लो है, वहाँ पे पावर का कोई इतना जो डिस्टेंस है वो नहीं रखा जाता. A high power distance culture prefers hierarchical bureaucracies, strong leaders and high regard for authority. यही मैंने आपसे कहा कि एक ऐसा culture जहाँ पे power distance जो है वो high होगा, वहाँ पे bureaucracy आ जाएगी, structure आ जाएंगे, hierarchy आ जाएगी, ये देखा जाएगा ये high rank official है या ये low rank official है या ये nominal officer है. So इस अगर ये एक senior है, ये इसके पास पावर ज़्यादा है, तो उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से आप सलाम करेंगे. तो अगर ये चीज़ें कल्चर में हो, जिस कल्चर में ये चीज़ें पेनिट्रेट करेंगी या एग्जिस्ट करेंगी कि जिसके पास पावर है उसकी अथॉरिटी है, उसका रोल है, उसका रोब है, तो फिर वहाँ पे आप कहेंगे पावर डिस्टेंसेस हाई. और अदर वे अराउंड, अगर एक ऐसा कल्चर आपको मिलता है वेयर अ लो पावर डिस्टेंस कल्चर टेंड्स टू फेवर पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अटोनोमी, और ऐसा कल्चर जहाँ पे पर्सनल जो चीज़ें हैं वो पर्सनल अटोनोमी है और हर एक को एक जैसा ट्रीट किया जाता है, वेदर यू आर ऑफिशियल, वेदर यू आर प्राइम मिनिस्टर और वेदर यू आर अ कॉमन पर्सन, बट इफ इट्स अबाउट द अथॉरिटी और इट्स अबाउट गिविंग सम काइंड ऑफ बेनिफिट्स, और सबको इक्वली ट्रीट किया जाता है. सो व्हेन वी टॉक अबाउट पावर डिस्टेंस, इसकी दो वैल्यूज़ हैं, याद रखिएगा, हाई और लो. जिस कल्चर में अथॉरिटी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है उसमें पावर डिस्टेंस हाई होता है, जहाँ पे अथॉरिटी की इंपॉर्टेंस नहीं होती, पर्सनैलिटी और पर्सनल करेक्टरिस्टिक्स इंपॉर्टेंट होते हैं, वहाँ पर पावर डिस्टेंस जो होता है वो लो हो जाता है. देन वी हैव अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस. देखिए, कुछ कैसे कल्चर्स हैं, अनसर्टेनिटी क्या है कि श्योर ना होना, रिस्क, अदर वे अराउंड, रिस्क लेने
की कैपेबिलिटी कि आप किस हद तक रिस्क ले सकते हैं। जाहिर सी बात है अनसर्टेनिटी का मतलब है रिस्क की सिचुएशन, तो रिस्क अवॉइड करने की सिचुएशन या अनसर्टेनिटी को अवॉइड करने वाला कल्चर का मतलब है कि एक ऐसा कल्चर को हम कंपेयर कर रहे हैं जहाँ पे लोग रिस्क ले लेते हैं या रिस्क लेने में पीछे नहीं हटते, और दूसरी जगह वो रिस्क लेते हुए डरते हैं। अब यू काइंड ऑफ टॉकिंग अबाउट रिस्क, इट्स अ फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट, तो जाहिर सी बात है जहाँ पे लोगों के पास पैसे एक्स्ट्रा होंगे वहाँ पे वो रिस्क लेते हुए नहीं डरेंगे, जहाँ पे लोगों के पास पैसे कम होंगे वो रिस्क लेते हुए भी डरेंगे। सो व्हाट इज़ अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस, द डिग्री टू विच इंडिविजुअल रिक्वायर सेट बाउंड्रीज एंड क्लियर स्ट्रक्चर्स। अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस क्या है, रिस्क लेने से अवॉइड करने के लिए आपको क्या चीज़ें नोन होना ज़रूरी है, आई नीड टू नो कि बाउंड्रीज क्या है और स्ट्रक्चर क्या है। एंड देन A high uncertainty culture allows individuals to cope better with risk and innovation. मैंने कहा कि एक ऐसा कल्चर जहाँ पे लोग जो हैं वो रिस्क लेने से ना डरें, तो हम कहते हैं वहाँ पे uncertainty avoidance जो है वो high है, यानी लोग जो है uncertainty को avoid करने से नहीं डरते। And then when we talk about a low uncertainty avoidance, यानी uncertainty को avoid करने वाले, so it emphasizes a higher level of standardization and greater job security. तो वहाँ पर लोग जो है वो generally किस चीज़ को demand करते हैं, higher level of standardization and greater job security को। So I repeat again, what is a high uncertainty avoidance? एक ऐसा culture जहाँ पर uncertainty को avoid करना, यानी risk को avoid करना जो है वो एक मेन इशू है, और लोग जो है वो रिस्क को अवॉइड करना चाहते हैं। सो वी कॉल दिस एज अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस इज हाई, और जहाँ पे लोग रिस्क लेने में डरते नहीं हैं, रिस्क लेते हैं और वहाँ पे क्या फीचर्स आपको मिलेंगे, ग्रेटर जॉब सिक्योरिटी होगी और बाकी चीज़ें होंगी। सो देयर वी से द अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस इज ऑन द लो साइड। Then another kind of differentiation is called masculinity versus femininity. Masculine means a kind of culture which is more male oriented. So it's a kind of environment where masculine culture emphasizes status derived from wages and position. It's not a kind of environment where male, it's one way of saying it, that's a male oriented culture, or the other way around, but let's have a look from a different perspective also. A masculine culture emphasizes status derived from wages and position. कि एक masculine culture क्या होगा कि जहाँ पे salary, wages और position या rank या दबदबा उसकी बड़ी importance है। And then we have a feminine culture which emphasizes human relations and quality of life. It's not like KG, it's a male oriented or female oriented culture, but it's just a kind of differentiation we are trying to make, because jahan pe jis culture mein quality of life ko importance hai, so we have given a kind of name to it, it's called a feminine culture. And then there's a culture where there is an importance for wages, salary, ranks, so we have called it as a masculine culture. So this is just a differentiation. It's not nothing to do with it's a male culture or it's a female culture, a kind of differentiation where we have importance for some of the basic hard realities, that is that there must be wages, good wages, rank, these things. And then we have some soft component also where we are giving importance to quality of life and human relations. Then we have time orientation. Time orientation means whether we have a long-term focus or we have a short-term focus. And the degree to which a society does or does not value long-term commitments and respect for traditions. So if a culture values long-term commitments, to इस चीज़ को हम देखेंगे इन टर्म्स ऑफ व्हाट वी कॉल एज टाइम ओरिएंटेशन, वेदर वी वैल्यू अवर कमिटमेंट्स, लॉन्ग टर्म कमिटमेंट्स और नॉट। नाउ लॉन्ग टर्म ट्रेडिशंस एंड कमिटमेंट्स हैम्पर इंस्टीट्यूशनल चेंज, बिकॉज
अगर आप बहुत ज़्यादा कमिटमेंट करोगे, अगर आप बहुत ज़्यादा अरसे के लिए कोई एग्रीमेंट में चले जाओगे किसी और कंपनी के साथ या विद इन योर ओन ऑर्गेनाइजेशन, सो इट मे हैम्पर द प्रोसेस ऑफ चेंज, यानी फिर आपको उतने अरसे कोई नई पॉलिसी आप इंट्रोड्यूस नहीं करवा सकते. So now, finally, in the last component of the lecture, we are going to discuss the different challenges and risks which are faced by the global organizations and being for by the managers also who are working in these global or new organizations which have offices all around the world. So let's see. The challenges are openness associated with globalization. You need to open up. Openness means you need to share your information, share your ideas, share your products. So openness is one thing, openness in terms of sharing of information and knowledge. Significant cultural differences will be there. For example, Americanization is one thing, which American culture is now being considered to be a culture consisting of Hispanics, Asians and other nationals. So a mixed culture bhi evolve ho raha hai. Well, that is also having a certain impact. Adjusting leadership styles and management approaches. So jo management styles hain, jo approaches hain, jo hum jis tarah ye kaam karte aa rahe the ya karte aaye hain for a certain organization which is inside a certain boundary or a country. Now, when we have gone global, हमने अपने offices को, businesses को different countries में establish कर लिया है. So there, the challenges have changed. So the management practices needs to be given a certain new shape. Finally, let's have a look at the different risk. Loss of investment in unstable countries. There will always be a risk. If we have gone global, we have set up our operations in a country where the things were not stable and our investment has gone wasted. Well, that may be a problem or risk. Another risk could be because of terrorism these days. And finally, another issue can be economic interdependence, meaning we have gone global, we have set up an operation, but the economies are interdependent, meaning that a problem in one economy affects the other economy. So the business in our international organization has been disturbed because ke related economy mein, related area mein, jahan pe humne investment kiya tha, uske kareeb tareen kisi mulk mein koi issue ho gaya hai, aur uski wajah se us mulk mein bhi problem aa gaye hain jahan pe humne apni investment ki thi. So dear students, this was lecture number 9, और हमने इसके अंदर जो topics discuss किए, इसमें types of organizations हमने discuss की, इसके अलावा हमने global organizations के different issues और risk और challenges discuss किए, इसके अलावा हमने ये देखा कि organizations global कैसे जब बनती हैं, we discussed strategic alliances, joint ventures, foreign subsidiaries and other things. So I hope this lecture is beneficial for you and you have fully understood all of the things. Okay, till the next time, it's Allah Hafiz.